आवा था तो हम का करी तो खांसी आप दवाई तो ले आए हैं भैया तो आप लोग आए कि भूत है कहा है भाई कैसा परेशान कैसे चलो उठो दिमाग बहुत खराब है चलो उठो अरे डॉक्टर साहब क्या करते हो आप हमको खांसी की दवा दो तुम माहिती से बताओ नहीं खांसी आवत है यार। अरे मैडम जी समझाइए डॉक्टर साहब कहाँ चेक कर रहे हैं डॉक्टर साहब का नींद में होगा